क्या आपको भी गले में कफ जमा हुआ है, बार बार गला साफ करना पड़ता है, गले से खुरखुर की आवाज आती है? तो यह समस्या बसंत ऋतु में आम समस्या मानी जाती है। बसंत ऋतु में धूप से पिघला हुआ कफ है जो गले में आकर या अपनी श्वास नली में आकर चिपक जाता है और इसके लिए आप सभी नमक के पानी के गरारे करते हैं, लेकिन आयुर्वेद कहता है कि नमक के पानी के गरारे नहीं, इसके लिए आपको त्रिफलाक्वाथ और शहद का गार्गल यानी कवल करना चाहिए। इसके लिए आपको त्रिफलाक्वाथ बनाने के लिए 1 ग्लास पानी लेना है, उसमें 1 चम्मच त्रिफला को मिक्स करना है और उसे इतना उबालना है कि वह आधा रह जाए। फिर उसे हल्का गुनगुना होने तक छोड़ना है। जब ठंडा हो जाए हल्का, उसके बाद उसे छान कर उसमें 1 चम्मच शहद मिक्स करना है और उसे अपने मुंह में भरकर गरारे करना है यानी कवल करना है 10 से 15 मिनट तक, और उसके बाद उसे थूक देना है। यह प्रोसीजर आप करेंगे तो इससे आपके गले की खराश ठीक होगी और जो गले में जो कफ चिपका हुआ है वह पिघल कर बाहर आएगा। थैंक यू।